वालेकुम। ये मैंने मुल्तान से आके इन दोस्तों के साथ बाज़ लिया, एंजॉय कर रहा हूँ। और ये लुधियाना चौक पे खड़ा हूँ मैं, अलीपुर रोड, कराची रोड पे। आप देख रहे हो, ये मैं अपनी जो मुल्तान से आने के बाद इन दोस्तों में, इन अपने भाइयों में टाइम पास करता हूँ। इस तरह का टाइम पास करता हूँ कि सारा दिन बड़ा अच्छा गुजर जाता है और बड़ा अप्रिशिएट करते हैं लोग। ये हमने बाज़ लाए हैं पहाड़ों से, तो ये हमने शौक़ से रखा हुआ है। इस तरह के नायाब नस्ल के परिंदे हम लेते रहेंगे और इसकी एडवर्टाइजिंग भी करते रहेंगे और आपको भी साथ शेयर करेंगे इस मामले में। और आप देखते रहेंगे हमें वीडियो पर। अगर कॉल करें तो कॉल भी कर सकते हैं आप।